मेरी सोना, तुम्हें याद है ना? तुम्हें याद है ना वो दिन हमारी एक छोटी सी यात्रा का? ट्रेन चल रही थी और हम बैठे थे खिड़की वाली सीट पर, प्रथम वातानुकूलित कोच में। तुमने जैसे ही पर्दा खींचा वो बर्थ एक छोटे से कमरे में तब्दील हो गया था। कौन आसपास है, कोई सुध-बुध नहीं, कोई भय नहीं। दवात में नीली स्याही जितनी रंगत वाला ट्राउजर और स्केच पेन में जो गहरा काला रंग होता है, ठीक वही रंगत वाली कुर्ती पहनी थी तुमने उस दिन। वो काली कुर्ती तुम्हारी देह पर यूं खिल रही थी जैसे आकाश के नील पर धनक के रंग खिलते हैं। मैं खिड़की से बाहर घास के मैदान को टूटे मन से देखता जा रहा था, मंजर में डूब जाने जैसा। तब लगा तब लगा कि इतने ही दिन और जीना शेष है मेरा। तुम मेरे गोद के कुंज में सर रखकर फागुन के मध्याह्न में लेट गई निष्पंद। मैंने तुम्हारे माथे को चूमा और देखने लगा तुम्हारी आंखों में सुदूर आलोक, अपनी आत्मा के एक माथे पर चुंबन जितनी खाली जगह लिए हुए। तुम उठकर बैठ गई। मैंने अपनी बाहें तुम्हारे कमर में डालकर तुम्हें खींच लिया अपनी ओर और तुम्हारे उबड़े कंधे पर रख दिया अपनी सांसों का ठंडा फाहा। तुमने अपने बालों को कसकर बांध लिया ताकि तुम्हारे बाल तुम्हारे कंधे पर गिरकर मेरी नज़र से तुम्हें छुपा न ले। तुम्हारी देह एक मोती सी मेरी बाहों की जिप में बंद हो गई और तुम्हारी देह की गंध मेरी देह में रच गई कस्तूरी की तरह। वो लम्हा मुस्कुराहटों और रोशनियों से भर गया था। मैंने अपना हाथ बढ़ाकर तुम्हारी हथेली को अपने हाथों में छिपा लिया, जैसे लोग किताबों में गुलाब छुपा लेते हैं। तुम्हारे गुलाब सरीखे हाथों को सहलाता रहा, मानो इतने भर से ठहर जाए ये हसीन लम्हा हमेशा हमेशा के लिए। तुमने एक उंगली में डायमंड रिंग पहना था जो एक तारा सा चमक रहा था तुम्हारी उंगली में। तुम्हारी उंगलियां इतनी गोरी कि अंगूठी गुम सी हो गई थी, केवल नाखूनों पर सुर्ख नील पेंट टिपटिपा रहे थे। मैंने तुम्हारे हाथ को अपने होंठ के पास लाकर चूम लिया और तुम नजाकत से मेरे गोद में सर रखकर लेट गई। खिड़की से छन छन कर पारदर्शी रोशनी आती रही। तुम उस रोशनी से इरिटेट होने लगी थी। फिर जुम इस भरे लहजे में धीरे से कहा, सर दुखता है मेरा ऐसी रोशनी से, पूरा पर्दा खींच दो ना। मैंने पूरा पर्दा खींच दिया और दबाने लगा उंगलियों के पोर से तुम्हारा सर, आहिस्ता आहिस्ता, और देखता रहा टकटकी बांधे तुम्हारा मनोरम चेहरा, भाव विभोर होकर चूम लेता कभी कभी यूं ही तुम्हारे माथे को, और दिल मसल कर कहता मन से, काश यह यात्रा कभी न रुकी, तुम नींद में डूबी मेरे पास यूं ही बनी रहो सदा सदा के लिए। तुम्हें अचानक भूख का एहसास हुआ और अपनी रसाई पल के मिलते हुए कहा, भूख लगी है मुझे, चलो कुछ खाते हैं। मैंने कहा ओके। तुम गोद से उठी और अपने बैग से नारंगी निकाली जो तुम्हें बेहद पसंद है और मुझे भी, तुम तो जानती हो ना कौन सी। तुमने नारंगी का छिलका उतारा और एक फहा अपने होंठ के बीच दबा लिया और इशारे से बोली, देख क्या रहे हो, खाओ ना। नारंगी के रस से गीला तुम्हारा होंठ जो उसका गिलास बन गया था। मेरे होंठ तुम्हारे होंठ पर फैले रस से लटपटा गए। जीभ की नोक पर रोमांच हुआ और आंखें बंद गई और मेरी उंगलियां उलझ गई तुम्हारी बालों में। नारंगी की मिठास कितनी सौम्य थी, तुम्हारे होंठों के बीच आकर तो और माधुर्य से सत्संग हो गई थी। मेरे होंठों पर आकर रूह की संतुष्टि चुपचाप लिप जाती रही। उस दिन
उस दिन लगा कि काश जिंदगी यूं ही चलती रहती और ये यात्रा सपनों से भी लंबी होती। उस रोज के सार्वभौमिक सुख को सीमाबद्ध कैसे करूं मैं। वो कोई साधारण फल थोड़े न था, वो प्रणय के पुण्य में रचा बसा रसपिंड था, जिसे पीकर हृदय मीठे पानी का कुआं बन गया था। संसार की कोई संपदा उसका मोल नहीं चुका सकती। तुम्हारे होठों के थाल में नारंगी का पना इस तरह पूर्व में कभी नहीं पिया था मैंने। तुम्हारे होठों की मिठास और सुगंध वैसी ही भीनी है आज भी मेरी आत्मा में, कोरस की तरह। कैसा रस वो, आह, आंखें बार बार मुद जाती, कंठ में शीत लगता, मस्तिष्क प्राणवंत हो जाता। जितनी तपन मौसम में थी उतनी ही यश उस नारंगी में फलीभूत थी। उस दिन लगा कि ये होंठ अपनी ठीक जगह पर है। कोई अचरज नहीं, कोई अधूरापन नहीं, कोई असीम, वहीं एक असीम संतोष था। तुम्हारे होंठ रस से लिपे रहे और मेरी उसकी मौज में। नारंगी सचमुच बहुत मीठा था, क्योंकि तुम्हारे होठों ने उसके भीतर रस भर दिए थे, जैसे तुमने मेरे भीतर रस भर दिया है अपने प्रेम का। मुझे बार बार लगता कि मैं एक सपने के भीतर जाग रहा हूँ। खुली आंखों पर तनिक भर यकीन नहीं हो पा रहा था उस वक्त। आंखों में गुनगुनी रोशनी लिए तुमने मुस्कुराते हुए पूछा, इस तरह खाया है क्या कभी नारंगी? मैंने अचरज भरे लहजे में कहा, ना, कभी नहीं। इस तरह भी नारंगी खाते हैं, आज मालूम हुआ। और तुम हंस पड़ी और हमारे होंठ छल्लों की तरह एक दूसरे में उलझ गए। तुम्हारे होठों पर नारंगी का बीज चिपक जाता, जिसे मैं अपने होठों से चूम लेता और तुम्हें गुमान होता कि मैंने तुम्हें चूम लिया। और तुम शर्म से पलकें झुका लेती और इतराकर मन ही मन मुस्कुराती रहती। और फिर मैं तुम्हें अदब से अपनी ओर खींच लेता, बालों में रोशनी के उलझे गुच्छों को उंगलियों से सुलझाता और मेरी पलकें तुम्हारे उल्टे कंधों पर आकर ठहर जाती और तुम्हारा रोम रोम मेरी पलकों की छून से सिहर उठता। जब मैं पूछता क्या हुआ तो तुम मुस्कुरा कर कहती, सेंसेशन। और फिर शर्म से तुम्हारे कपोल सुर्ख हो जाते। अचानक तुमने अपने पैरों को मेरी तरफ मोड़ा और मैंने देखा कि तुम्हारे पैरों को जुराबों ने निगल रखा है। मुझसे रहा नहीं गया और मैंने जुराबों के हलक में हाथ डालकर तुम्हारे पैरों को उनसे आजाद कर दिया और चुम्बनों की बारिश में भिगा दिया पैरों को। अंगूठे से लेकर एड़ियों तक चुम्बनों के निशान छप से गए थे। तुम सिहर उठी पूरी तरह और पैर छुड़ाकर सिमट गई मेरी बाहों में और रख दिए मेरी दोनों हाथों को अपने सुगढ़ वक्ष की दहलीज पर। मेरी हाथों में तुम्हारा सुगढ़ वक्ष किसी नक्षत्र की भांति उगाया और देर तक हाथों में टिमटिमाता रहा, काली कुर्ती के चिलमन में जुगनू की तरह। न जाने कब दिल्ली आ गया, पता ही नहीं चला। दिन संध्या में गुम होने को था और रात उगने को आतुर। रूह में नारंगी रस की जितनी बूंदें थी उतने ही तारे आकाश में चढ़ गए। आज एहसास होता है कि संसार का अंतिम मनोरम दृश्य वही था। संसार का अंतिम दिवस और अंतिम यात्रा भी वही। उस दिन की तरह जीने की न जाने कितनी हसरतें ट्रेन की पटरियों से गुजरकर सिफर हो जाती हैं हर रोज। मैं अपनी उम्र की लंबाई से उन्हें नापने बैठूं तो कितनी और उम्र जीना होगा मुझे, जीने जैसा। एक रोज अंदर खून का एक एक कतरा मर चुका होगा। देह की त्वचा रह रह झुलस चुकी होगी। सब कुछ खत्म हो चुका होगा। बस जीवित रहेगा तो केवल नारंगी का रस, जिसे तुमने पिलाया था अपने होठों के प्याले से उस दिन। तुम्हें याद है ना मेरी सोना?